तो गाइज आज आप लोगों को दिखा रहा हूँ सुजुकी बागमैन का एक साउंड हो रहा है इंजन में। इंजन चालू करने के बाद ये साउंड किस तरह से हो रहा है, गटे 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 साउंड हो रहा है। तो पहले आप लोग साउंड सुनिए। आप लोगों को वाला हूँ, ठीक है। ये देखिए दोस्तों, ये पूरा सब निकाल दिया, ठीक है। अब इसका जो प्रॉब्लम है क्या है आप लोगों को दिखाने वाला हूँ। ये सब निकल दिया, खोली भी निकल दिया। ये दोनों में प्रॉब्लम नहीं, प्रॉब्लम है ये इस जगह में। ये जो क्रैंक शाफ्ट है, देख रहा हूँ, ये जो क्रैंक शाफ्ट है, पकड़ो इसको। ये क्रैंक शाफ्ट में साउंड हो रहा है, इस तरह से हिलाने से क्रैंक शाफ्ट में साउंड आता है। इसका अंदर का जो बियरिंग है, बियरिंग ख़राब हो गया, इसलिए ये इंजन चालू होने के बाद घटे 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 साउंड आता है।